लेथ मशीन के मुख्य पार्ट होते हैं। लेथ मशीन के मुख्य निम्न पार्ट होते हैं, जैसे है जो अपनी बाईं तरफ फिट होता है, लेथ मशीन के बाईं तरफ फिट होता है, उसे हम पूरे पार्ट को हेड स्टॉक कहते हैं। और जो दाईं तरफ फिट होता है उसे हम टेल स्टॉक कहते हैं। जैसे कि यह है इसको पूरा टेल स्टॉक कहते हैं। और इस जो बाईं तरफ फिट होता है उसे पूरा हेड स्टॉक कहते हैं। और ये जो बीच का भाग अपना होता है इसे हम कैरेज कहते हैं। एक पूरे बीच के भाग को कैरेज कहते हैं। नीचे आपका लेग होता है दोनों तरफ। लेग के बाद अपना ये ट्रे होता है जिस पर हमारे कटिंग टूल्स और चिप्स गिरे होते हैं। इसके बाद हमारा ये बेड होता है जिस बेड के ऊपर हमारा कैरेज और टेल स्टॉक फिक्स रहता है। ठीक है दोस्तों, तो इस पे बारे में हम बताते हैं। हेड स्टॉक जो होता है, हेड स्टॉक के बारे में बता रहे हैं आपको। हेड स्टॉक जो होता है जिसमें हम जॉब को लगाते हैं, जो कि देखिए जॉब लगा हुआ है, सिलेंड्रिकल जॉब लगता है। अरे तो बता रहे हैं ना, हेड स्टॉक में जो होता है इसमें यह 4 जार चक लगा होता है जो मेन स्पेंडल पे फिक्स होता है। और इसमें एक सिलेंड्रिकल जॉब को बांधते हैं और यह सिलेंड्रिकल जॉब पे बांधते हैं और यह घुमाऊ गति को रेखीय गति के सिद्धांत पर काम करता है, अर्थात रोटरी मोशन को रेसिप्रोकेटिंग मोटर लीनियर मोशन, यानी यह 3 एक्सिस पे काम करता है। एक्स एक्सिस जो समानांतर पैरेलल होता है, वाई एक्सिस जो होता है ये हमारा बेड के क्रॉस में चलता है। और जो जेड एक्सिस होता है वो हमारा कंपाउंड रेस के द्वारा किसी एंगुलर कोड पे चलते हैं। यहाँ से कंपाउंड रेस को क्या करते हैं, स्विvel करते हैं। यहाँ पे 2 बोल्ट लगे रहते हैं और इसे हल्का सा खोलते हैं। इसके बाद यहाँ से इसे स्विvel कर किसी भी एंगल में घुमा जाने और लाने के लिए प्रयोग करते हैं। इसके नीचे वाले पोर्शन को हम सैंडल बोलते हैं। सैंडल जो होता है अंग्रेजी के एच आकार का होता है और इसी के ऊपर हमारा एक क्रॉस स्लाइड फिट रहता है जो टूल को 90 डिग्री पे अप डाउन क्रॉस में चलाने के लिए यूज होता है। इसके बाद हमारा आता है इसके बाद आता है हमारा कंपाउंड स्लाइड। कंपाउंड स्लाइड जो होता है ये हमारा क्रॉस स्लाइड के ऊपर फिक्स होता है और क्रॉस स्लाइड के टॉप बेस पे फिक्स होता है। इसके स्विvel बेस पर 360 डिग्री के ग्रेजुएशनें बने होती हैं। इसके द्वारा हम किसी जाप को टेपर काटने के लिए प्रयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये हमारा आ जाता है आपका टूल पुश, जिसमें हमारा टूल बंधा होता है टूल पोस्ट में, जिससे हम जाप पर विभिन्न ऑपरेशन करने के लिए टूल को इसमें बांधते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा है कौन सा टूल पोस्ट, क्विक रिलीज टूल पोस्ट है। यहाँ पे टूल पोस्ट को हम लगाएंगे और की के द्वारा यहाँ से खोलकर यहाँ पे टूल पोस्ट को फिट कर देते हैं। और कैरेज को हम समानांतर क्रॉस में फिट करते हुए टूल पोस्ट को टूल के पास मशीन वर्क के पास लाएंगे और यहाँ पर हम ऑपरेशन कर लेंगे। कोई भी, जैसे वो पार्टी नाप हुआ या फेसिंग ऑपरेशन हुआ, कटिंग ऑपरेशन हुआ, सारे ऑपरेशन हम कैरेज को टूल पोस्ट को यहाँ पर लाएंगे हेड स्टॉक की तरफ और यहाँ से हम ये सारे ऑपरेशन कर लेंगे। इसके बाद हम आते हैं यहाँ पे दोस्तों, ये हमारा टेल स्टॉक होता है जो इस बेड के ऊपर फिक्स रहता है। टेल स्टॉक जो होता है हमारा लेथ बेड के ऊपर फिक्स रहता है। इस टेल स्टॉक के द्वारा हम मशीन के ऊपर जॉब में ड्रिलिंग, बोरिंग, काउंटर सिंकिंग इत्यादि कार्य क्रियाएँ करते हैं। जो कि यहाँ पे जो स्पिंडल होता है, स्पिंडल वो डेड सेंटर यहाँ पे फिट होता है। इस स्पिंडल में हम ड्रिल को और रीमर को इत्यादि टूलों को लगाकर विभिन्न संक्रियाएँ करते हैं। किसी जॉब पर ड्रिलिंग करना हो या टैपिंग करना हो या रिमिंग करना हो या काउंटर बोरिंग करना हो, तो इस टेल स्टॉक के स्पिंडल बोर में टूल पोस्ट को लगाएंगे
और यहाँ से यहाँ पर हमारा जो टूल होता है रिमर या टैप वगैरह लगाएंगे और यहाँ से सारी क्रियाएं करते हैं। ये जो हमारा इस पर जो लेथ मशीन का यह पार्ट है, यह लीड स्क्रू होता है। इसके द्वारा क्या किया जाता है, किसी जाप के ऊपर थ्रेडिंग क्रियाएं की जाती हैं। और जो ये इसके ऊपर ये जो दिखाई दे रहा है, ये आपका रैक है और इस कैरेज के ऊपर एक पिनियन लगा होता है जिससे आगे पीछे दोनों की तरफ मूव करता है। कैरेज आगे पीछे मूव करता है, इस रैक के ऊपर पिनियन मेश करता है जिसकी वजह से अपना आगे पीछे